ये है मेरे छोटे से दोस्त। इनको मैं जानता तक नहीं, बस यहाँ से गुजर रहा था। एक ही मुलाकात में इन दोस्तों ने एक अनजाने को अपना सा कर दिया। मगर हम इंसानों की बात अलग है। आजकल हमने अपनों को ही दूर कर लिया है, किसी और की खातिर या किसी चीज़ों की खातिर। इसीलिए अपने लोगों की वैल्यू करना सीखो, वक्त रहते ही कदर करना सीखो मेरे दोस्त।